لنگواز بڑھ گمس من نوجوان سنز لاش مشکوک حالتس من برآمد مقامی لوگ دم پھٹ ملوث لوگ گرفتار کرنے انتظامیہ منگ تو کلگمس من ایم ای سی ٹی معاملن حوالہ لوک عدالت سنز دہن معاملن حوالہ بحث اکس معاملس حوالہ موقع پہ فیصلہ تو ناظرین پیش خبرن ہن تفصیل نیشنل کانفرنس پارٹی طرف آج نوائز صبح ہیڈ کواٹرس پہ تقریب ہند سنز کرنا آمت یت مز پارٹی نائب صدر عمر عبداللہ جنرل سیکرٹری علی محمد ساگر ناصر اسلم وانی تو دوئمو ذمہ دارو علاوہ ورکرو شرکت کر آت موقع پہ یت عمر عبداللہ پارٹی ہن نئی ویب سائٹ افتتاح کور تت آت موقع پہ شریا ہنڈو نیشنل کانفرنس پارٹی من شامل سپزم یت دوران پارٹی لیڈرو تو ورکرو طرف تہد والن استقبال کرنا آو یل زن عمر عبداللہ آت موقع پہ وون پرمت لکھمت نوجوان لڑکن تو کورین ہند پارٹی من شامل سپدن ست پارٹی من نو زو زیت پد سپدمت یم سیت پارٹی زمینی سترس پہ مزید مضبوط بناونس مز تہ آسانی سپد کانگریس پارٹی سینئر لیڈر جی اے میرن کوکرناگس مز پارٹی ورکرن ہز میٹنگ پتہ گلستان نیوز ست کت کران وونمت انڈیا اتحادس تحت ین جموں کشیر مز تہ الیکشن لڑنے یت زن تمن طاقتن شکست دن یم طاقت ملکس مز نفرت سیاست کرت لوگ گمراہ کرنچ کوشش کران چھ یہ تو چونکہ یہ سارے ورکرس کو معلوم ہے کہ پچھلے تین چار مہینے سے جو اسائنمنٹ جموں کشمیر سے باہر لگی اس وجہ سے جتنا ان کو عادت ہوتا تھا ملنے جلنے کا وہ تھوڑا کم ہوا اس لیے آج پورے ملک میں ہولی کے دن تھے اس وجہ سے تین دن چھٹی تھی میں نے بھی ان کو پروگرام دیا کہ اس بہانے آ کر ان سے ملاقات کریں گے کافی دنوں سے ان کی یہ خواہش تھی تو اب چونکہ چناؤی سیزن ہے تو یہ میٹنگ فی الحال ہماری چناؤ سے ریلیٹڈ نہیں تھی ایک روٹین ملاقات تھی اپنے سینئر عہدیداروں کے ساتھ میں بلاک ساگام کی تو جہاں بھی بیٹھو وہاں چناؤ کا چرچا تو ہو گئی تو کانگریس کے ورکر ہمیشہ ڈسپلن میں کام کرتے ہیں ہمیشہ نیشنل نظریے کے حساب سے اپنے آپ کو انہوں نے ڈیولپ بھی کیا اور آج بھی اسی نظر پر ہے تو آج سب ورکرز کی اچھا یہی ہے کہ مرکز میں تبدیلی آئے چینج آئے جو راہل گاندھی جی نے مشن ہمارے سامنے رکھا ہے جو مینیفیسٹو ہمارے سامنے ہے اس کو ہم پورا تائید کرتے ہیں وہ پرو پیپل مینیفیسٹو ہے اور اس کے اکارڈنگلی ہم گھر گھر جائیں گے اور انڈیا الائنس کا جو بھی امیدوار یہاں ہوگا اس کو سمرتھن دیں گے دیکھیے میں نے کہا نا یہ انڈیا الائنس کے تحت جموں کشمیر کی چھ سیٹیں تو جب اعلان ہوگا چھ کے چھ سیٹوں کا ہوگا جی کون سیٹ کون سی پارٹی لڑے گی اور پھر وہ پارٹی اپنا امیدوار دے گی ان کا اپنا پروگیٹو ہے میرے خیال سے اسی ہولی کے آس پاس میں یہاں کا بھی فیصلہ ہو جائے گا اور پھر جس پارٹی کو یہ سیٹ ملے گی وہ پارٹی اپنا نمائندہ دے گا اور سارے کوالیشن پارٹنرز مل کر کے جموں کشمیر سے تمام چھ کی چھ سیٹیں لداخ سمیت یہاں سے کامیاب بناتے ہیں بھاجپا یا مودی جو اس وقت سلوگن دے رہا ہے وہ ان کی ڈیسپریشن ہے وہ ان کو اندر سے پتہ ہے کیا بھارت دیش تبدیلی کے لیے ان کے پروگراموں کو ان کے سارے چیزوں کو وہ ہندوستان پرکھ چکا ہے اور ان کی اپنی اندرونی اسسمنٹ ہے کہ بھاجپا پچھلے جو ان نے سکور حاصل کیا تھا اس سے 100-120 سیٹیں ان کو ویسے ہی بھارت میں کام آ رہی ہیں یہ تو اب ڈیسپریشن کا ہے کہ ہم کبھی 370 پار کہیں کبھی 400 پار مگر آج کے 2024 میں یہ کسی بھی حالت میں ممکن نہیں مجھے پورا بھروسہ ہے 2024 کا چناؤ بدلاؤ کا چناؤ ہوگا بھارت میں اور ایک نئی سیکولر سرکار بھارت میں قائم ہوگی جو دیش کو اکٹھا رکھے گی اور دیش واسیوں کے لیے کام کرے گی اس کے لیے مینیفیسٹو اور کامن منیمم پروگرام آپ کے سامنے آتا دیکھیں آلریڈی پورے جو بھارت جوڑو نیائی یاترا راہل گاندھی جی کی قیادت میں منی پور سے ممبئی تک
6700 किलोमीटर का यात्रा चला, उसमें जो मेन जो एजेंडा था वो यही पांच न्याय की डिमांड थी। जो देश में अन्याय काल, मोदी के 10 साल अन्याय काल डिक्लेयर हुए और उस अन्याय काल को न्याय में कैसे बदलना है, ये कांग्रेस का नज़रिया जी। और उसके लिए चाहे वो युवाओं के लिए, नौजवानों के लिए हो, चाहे वो महिलाओं के लिए इंसाफ की बात हो, चाहे वो मजदूरों के लिए हो, चाहे वो आपके फार्मर्स के लिए हैं, किसान जो हैं, और चाहे वो मतलब दबे कुचले लोग जो हैं, पसमानदा तबकों के लोग जो हैं, ये पांच बड़े तबकों के लिए एक न्याय का रास्ता डिफाइन किया गया। वो रास्ता क्या है वो मैंने अपने वर्करों को कहा, उसको खुद पढ़ना भी चाहिए, क्योंकि जब आप वोट देने जा रहे हो तो आपको ये भी पता होना चाहिए। डीपीएपी लीडर ताज मुहिदीनन इन वाले लोकसभा इंतखाबन हवाले कथ करान वोनम ज पार्टी तरफ इन वाले लोकसभा इंतखाबन हवाले तैयारी कर आम ताहम आ मुकबल सठ सखत ये जन तमो वो पन्नस दौरे इकतदार मे तमो पन्ने इलाक तमीर तरक्की यकीनी बनम तो तमन उमेद जुख कर तम नाउमेद ये अल्लाह ताला पे है, बोला इज्जो मंतशा बोला जिलो मंतशा। मुझे यकीन है कि लाइट माइंडेड पार्टीज़ के साथ और भी पार्टीज हैं उनके साथ भी हो जाएगा, इंडिविजुअल्स के साथ भी हो जाएगी। देखिए जब तक मैं यहाँ रहा 12 साल कैबिनेट मिनिस्टर रहा तो आप देख ही रहे यहाँ की तकरीबन सब मुश्किल आती तो उधर की कनेक्टिविटी, हर हल्का जो है वो जुड़ा हुआ है। मेरी कोशिश है कि हर गांव जुड़ जाए, हल्के तो सब जुड़े हुए, तो हर गांव पे कम्युनिकेशन जो है वो हो जाए। देखिए कश्मीरी की एक कहावत है, पल्ली पाम दीजिए बेकिस। आप समझ जाते होंगे और जो सामीन होंगे कश्मीरी वो भी समझते हैं, इनका वही हाल है। मैं कहता हूँ पलिंग पाम दीजिए बेकिस, वो समझ जाएंगे, कश्मीरी जो है सब समझ जाएंगे ये क्या होता है। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग जरूरी है, लोगों को एतबार नहीं, बेयकीनी की कैफियत है, आगे क्या होगा हमारा यही रहेगा कि उसको खत्म करें और उनको सरकार पे भी एतमाद हो और खुद भी लोगों में एतमाद पैदा हो जाए। देखिए मैं आपसे कहूँ कि सियासत किसी की जाती मिलकियत नहीं है, हम पब्लिक प्रॉपर्टी है, लोग हम के सही तनकीद हम पे कर सकते हैं, हम कोई आफाकी मखलूक। वादी कशीर मज ये मुख्तलिफ जरायमन मज इजाफ सपदन सहित आम लूकन मज तशवीश पौद सपुदमुत तो डोरू सोपरस मज पुलिस तरफ अख शख्स कतल करनस पे जो मुकामी कतिल गिरफ्तार ते हाल ही करना आए तच वंगवास चोडर बडगमस मज शबीर अहमद जीरा सज लाश मशकूक हालत मज बरामद सपजम ये जन लवैकिनों तो रिश्तेदारों तरफ वन आव शबीर अहमद कतल करना आमु तो अत मज मुलविस कतलन गए सख्त सजा दिन युन यु जन लवैकिनन इंसाफ फराहम सपद यपर ये पुलिस तरफ मामल हवाले केस दर्ज कर तहकीकत शुरू करना आमुत तत वाक पेश यन मुकामी लूक दम फट सपद मे टाइम था तो अचानक कुछ शोर हुआ, हम घर से निकले तो हमने जाके देखा कि वहां उधर जो हमारा चचेरा भाई है इस पड़ा हुआ था, तो इसकी बीवी को हमने बोला इसको क्या हुआ, तो उन्होंने बोला कि ये बाहर निकला था, मैंने बोला मैं भी साथ जाऊंगा, उन्होंने बोला नहीं मैं डरता नहीं मैं अकेले जाऊंगा, तो उसका कहना है कि उसको नीचे गिर पड़ा, उसको थोड़ा कुछ आवाज़ आया तो मैं निकली बाहर तो वो यहाँ गिरा हुआ था, तो मैं उसको अंदर लाए वापस आगे बिस्तर पर डाल दिया और तब तक हम भी पहुँचे उधर, ये भी हमारा चाचा है और काफ़ी आए और उधर पहुँचे हम, तो हमने देखा कि इसको अचानक इसको डेथ हुआ था उसका, उस टाइम सर में जख्म उधर जो बिस्तर है ना बिस्तर के ऊपर खून दिखाई दिया था हमको, तो लगा कि यहाँ इधर लगा हुआ है, बाहर देखा हमने खून थोड़ा जमा हुआ था बाहर का खून,
जो अंदर खून था वो खून इसका चल रहा था। अभी हम कुछ ऐसा कुछ बता ही नहीं सकते क्योंकि हम कोई पूरा वेरीफाई नहीं है। अभी पोस्टमार्टम के लिए लाए हैं इधर, तो यहाँ पता चल जाएगा। देखो ये 10:50 था, तो हम सोए थे घर में, हमें क्या पता है। जब आवाज़ आई बाहर से तो 3:50 उसकी भी चिल्ला रही थी। हम वहाँ पहुँचे, तब तक हमारे जो पड़ोसी है वो भी वहाँ पहुँचे हुए थे। तकरीबन उधर 40-50 बंदे पहुँचे थे उस टाइम। फिर गए हम सारी खाने, उसको जब हमने अंदर लॉकअप में बंद रखा, वो गिर के ख़त्म था उस टाइम, वो पूरा हो गया था उसको डेड बॉडी। बस हम पहले नंबर पे ये कहते हैं कि जो हमारा कंसर्न थाना है, हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं क्योंकि जिस टाइम हमने इनको फ़ोन किया वो तुरंत पहुँच गए वहाँ, और उन्होंने उधर भी वो पक्की तरह अच्छी तरह इन्वेस्टिगेशन की, और 4 बजे से लेकर इस टाइम तक अभी हमारे साथ है वो अभी थाने अपने पर नहीं गए हैं। और दूसरे नंबर ये कि हम इन्हीं को, अपने DSP साहब को, SHO साहब को ये गुजारिश करते हैं कि इस कोर्ट कम्प्लेक्स कलगेमस मे आज MACT मामलन हवाल लोक अदालत सज कर आमुत यथ मज प्रिंसिपल सेशन कोर्ट डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज हिंदो जिम्मेदारो सड़क हादसन में मुलविस लूको तो मुतासर लूको शिरकत कर अत मौक पे ये अल पल 10 मामलन हवाल सुनवाई सपज तक मामल मौकस पे अंजरन आमुत यथ दौरान सरीना नाव चे जन 68 लाख रुपये बतौर मुआवजे तिन आये। एक अब्दुल हमीद मीर है जो कि चौगाम देवसर के रहने वाले हैं, उनकी डेथ हुई थी अप्रैल 2023 में। तो उसके एक महीने के बाद उसकी विडो जो है सरीना अख्तर वो हमारे पास आई, उन्होंने कहा कि ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हुआ है तो हमें कंपनसेशन, प्रॉपर कंपनसेशन मिलना चाहिए। तो एक्चुअली ये डिसीजन जो है वो रूरल डेवलपमेंट में एक एम्प्लॉय थे, तो मई 2023 में हमने पिटिशन की है, तो आज 10 महीने के अंदर अंदर है इसमें फैसला हुआ। तो आज स्पेशल लोक अदालत रखी गई थी, तो इसमें आज ये मामला सेटल हुआ है। इसमें हमारी चेयरमैन डालसा महादेश्वर भट्ट साहब, सेक्रेटरी डालसा तबस्सुम कादिर परेजी थी, उनकी मदद से हमने इस मामले को विद इन शॉर्ट स्पेस ऑफ टाइम हल किया। शुक्रिया आपका, यहाँ आपने यहाँ तशरीफ लाया कि आज हमने एक लोक अदालत रखी थी यहाँ। लोक अदालत सिर्फ मैक्ट केस जो है, जो कोई किसी हादसे में मर जाता है तो उन केसों को निपटारे के लिए हमने आज रखी थी। इसमें से एक केस ये था, सरीना जो पेटिशनर थी और इसके साथ इसके नाबालिग बच्चे और उसका जो मुतूफी था, वो एक उस जब उसका एक्सीडेंट हुआ उस वक्त वो एज वीडियो तैनात था, एक यंग एज में उसकी मौत वाक़ा हुई। तो अब उसके वो अपने पीछे इस बेवा, 3 बच्चों और बाप को छोड़ गया था। तो आज इसने ये अप्रैल में लास्ट ईयर ये क्लेम पिटिशन दायर की थी, मतलब दे हैव रीच्ड टू अ कॉम्प्रोमाइज कोर्ट की इंटरवेंशन से। अब इसमें अवार्ड हुआ 78 लाख, तो ये अब इसको मिलेगा और कुछ इसमें से कुछ जो रकम बच्चों को मिलना है वो उनके हक में रहेगा, फिक्स डिपॉजिट में रहेगा, और जो बाप को मिलना है वो उसको मिलेगा। तो मकसद यही हमारा है कि जो मुकदमात है ये बिला किसी झंझट के जल्द इनका निपटारा हो, तो एक लोक अदालत उसके उसका एक जरिया है। लोक अदालत में कोई विनिमय ये नहीं होता है कोई हारता है। जो आज पीर की गली हिंदौर कुर्मुत या दौरान तिमन हमरा इंतजामिक दोयम जिम्मेदार ते मौजूद है दौरस दौरान ये तिमो शीन तुलने कामि हुन जायजे हो तच तिमो अफसर हिदायत दितमित जे काम मज गस वसन ये युद्धन कम वक्तस मज मुकम्मल कम मुकम्मल करित मगल शहरास पेट आमद रफ्त बहाल करनस मज ते आसानी सपदे किलोमीटर से, और इसमें से अभी फिलहाल हम 41 किलोमीटर पॉइंट पे पहुंच चुके हैं। ऑलमोस्ट फाइवफोल्ड मशीनरी हैज़ बिन डिप्लॉयड इंक्लूडिंग स्नो प्लोज एंड स्नो कटर्स, और हमारी ये कोशिश है और उम्मीद है कि इस महीने के एंड तक हम पीटी गली टच कर जाएंगे एंड विल थ्रो ओपन द रोड फॉर मोटरेबल ट्रैफिक। शुमाली कशीर हंदिस पटनस मज आज पुलिस तरफ फौजदारी हंद नवन कानून हवाल जानकारी प्रोग्राम सज कर आमुत यथ मुलिस जिम्मेदारों नौजवानों जीजत शहरों तलब इलमो शिरकत कर अत मौक पे ये तकरीब मौजूद लूकन नवन कानून हवाल जान दिन आई तुम्हारों तरफ वन आमुत
आम लूकन तम यम कानून वातना हवाले यथन प्रोग्राम सज कर युन प्रेथ कानून पाबंद रोज छोटा सा भी मसला होता है तो इंसान। अस्सलामुअलैकुम, मैं असिस्टेंट पब्लिक प्रोसिक्यूटर सब जज कोर्ट पटन हूँ। हमारी तरफ से यहाँ पर एक अवेयरनेस कैंप आज इनकाद हुआ एसटीपीओ साहब ने, जिसमें हमें यहाँ दावत दी थी। हमने लोगों को आगाह किया है नए क्रिमिनल लॉज में जो 1 जुलाई 2024 से लागू हो रहे हैं। हमने इन्हें इस चीज़ के बारे में अवेयर किया है कि क्या इनके हकूक किस तरह से उनमें इजाफा हुआ है, किस तरह से टेक्नोलॉजी इनकॉर्पोरेट हुई है, किस तरह से लॉज जो है जेंडर न्यूट्रल हुए हैं, कहीं कहीं पर एज रिलेटेड जो चीज़ें हैं जो इनको मद्देनज़र लानी चाहिए थी पहले भी वो अब लाई गई हैं, किस तरह से कॉलोनियल लॉ को एक नए तरीके से एक नए दौर में इसको अमेंड करके किस तरह से आज इस हुकूमत ने इसको लागू किया है, इसके बारे में हमने लोगों को जानकारी दी। हमने लोगों को बताया कि किस तरह से एक नए मोड्स ऑफ पनिशमेंट जो है वो इंट्रोड्यूस हुए हैं, जिसमें से कम्युनिटी सर्विस जो है एक जो हमारा अप्रोच है इंस्टेड ऑफ बीइंग रेट्रीब्यूटिव और बीइंग प्यूनिटिव इन नेचर, हमने किस तरह से उसको अब एक रिफॉर्मेटिव अप्रोच दिया हुआ है। हमने आईपीसी के बारे में भी, जो पहले आईपीसी था भारतीय न्याय संहिता कहलाएगी, और जिस तरह से पहले कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर था जिसको हम अब भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बोलेंगे, किस तरह से उन्होंने एक बदलाव, एक अहम बदलाव जिसकी काफ़ी टाइम से ज़रूरत थी, वो आज नए कानूनों में इंट्रोड्यूस हुआ है। आपकी तरफ से लोगों के लिए कोई मैसेज रहेगा? हमारी तरफ से लोगों के लिए यही मैसेज रहेगा कि बी विजिलेंट अबाउट योर राइट्स। आप जब अपने हकूक के बारे में विजिलेंट रहेंगे तभी दूसरे आपके जो राइट्स हैं उनको वायलेट नहीं करेगा और तभी जाके आप कोर्ट का रुजू कर सकते हैं। एशिया सार्वी खुद बोर्ड बागि गुल लाल आज इंतजामिया तरफ लूकन हंद बा खोलना आमुत यद दौरान अत मुकामी तो गैर मुकामी लूकन हंद बोड़ तदाद त्याज वुशना आव अत मौजूद सयाव तरफ यत खुशी हंद इजहार करान वनना आव वादी कशीर च कुदरती खूबसूरती सत मालामाल तत्ची कत बावन लायक ज दर्ज हरारत मज कमी रोजन किन वन बागस मज सारी पोश फलमित युत जन बागस मज मजीद रौनक नजर ग। मेरा नाम सविता दत्ता। कहाँ से हैं आप? हम कोलकाता से आई हैं। कब आप कश्मीर आए? 2022। तो कितने दिन आपको यहाँ पे हुआ? और आई कल लास्ट है, 2-4 फुटे हुआ है। आई थिंक नेक्स्ट मंथ में और ज्यादा अच्छा लगेगा। अभी ठीक है, बहुत अच्छे लग रहे हैं, अभी भी अच्छे लग रहे हैं। कौन कौन सी जगह आप कश्मीर घूमे? हर हो गई से पहलगाम की है, सोनमार्ग गुलमार्ग सब घूम लिया है। कल गुलमार्ग गई, परसों सोनमार्ग, गुलमार्ग बहुत अच्छी लगी। उनको स्नोफॉल मुझे मिला ना, इसलिए इतना ही अच्छा लगे। कल गुलमार्ग में गई थी इसीलिए। नेक्स्ट डे फुल ब्लूम होगा तो आप देखेंगे? ये नहीं रहेंगे अभी, तो नहीं रहेंगे ना, शायद ट्राई करूंगे। अगर नेक्स्ट टाइम आएंगे तो ये सब देख लेंगे। नेक्स्ट सीजन में आएंगे जरूर ये ट्यूलिप देखने के लिए। बहुत अच्छा लग रहा है जी, सुंदर है। अभी ऐसा है कि फूल पूरे खिले नहीं है ना, अभी छोटे हैं ये देखिए, जब ही पूरे हो जाएंगे बड़े फिर बहुत और भी अच्छा लगेगा। तो कितने दिन आपको कश्मीर में हुए? अभी 3 दिन हो गए जी। 3 दिन कहाँ कहाँ आप गए? अभी सोनमार्ग, गुलमार्ग और कल गए थे जी पहलगाम। कौन सी जगह आपको अच्छी लगी? गुलमार्ग अच्छा था। क्या आपको वहाँ पे अच्छा लगा? वो गंडोला राइड भी अच्छी थी जी, वो जो चर्च था सारा कुछ सही था। आप अकेले आए हैं कि घर वाले साथ हैं? सर फ्रेंड्स हैं साथ में। क्या कहना चाहेंगे आप कश्मीर के बारे में? कश्मीर बहुत अच्छा जी, वादियों में मजा आता है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हंदवर आज हंदवरस मज कम मुख्तलिफ सरकारी दफ्तर हंद अचानक दौर कोर्मुत यद दौरान तिम हमरा दोयम जिम्मेदार ते मौजूद ऐस दौरस दौरान यद तिमो दफ्तर हंद काम कार जायज हूँ तत तिमो जिम्मेदार वोनमुत ज फरज गसन चुक सान अंजाम दिन यिन युत जन आम लूकन कुन किस्म मुश्किल वेतरिन पेन। देखें आज सदारत एडीसी हंदवारा जनाब अजीज़ साहब की सदारत में हमने मुख्तलिफ दफ्तरों का दौरा किया। इस दौरे का दो मकसद थे, एक तो टू सी कि हमारे यहाँ कौन से ऑफिसर्स हैं, बिकॉज़ सर भी नए हैं और मैं भी यहाँ नया हूँ,
और एक जो हमारी कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए उसको फर्दर डेवलप करने के लिए, ताकि हमारे नोटिस में रहे कि किस बिल्डिंग में कितने रूम्स हैं, कौन सी बिल्डिंग कहाँ पे है, किसकी लोकेशन कहाँ पर है. सो दैट वाज वन ऑफ द एम एंड अंदर वाज टू सी इफ द अटेंडेंस इज गुड. सो अल्हम्दुलिल्लाह ऑल द ऑफिसर्स वेर हैविंग अ गुड अटेंडेंस, लीविंग एक तो जो मेडिकल कंडीशन लीव्स पे छुट्टी गए थे ऑन द प्रॉपर लीव्स बिकॉज इलेक्शन है और इस टाइम सारे मुलाजिम मोहतात हैं. तो अल्हम्दुलिल्लाह वी आर हैप्पी कि अटेंडेंस इज गुड एंड द ऑफिसर्स आर रनिंग एज पर द नॉर्म एज पर द डायरेक्शंस ऑफ द गवर्नमेंट. और अगर कहीं कोताही होगी तो वी वुड डेफिनेटली टेक अ रिटन एक्शन इन दैट, जो हमने ऑलरेडी नोट किया हुआ है कहीं कहीं पर. अपार्ट फ्रॉम दैट हम सर ने बाकी चीज़ों का दौरा किया. एक होम है हमारा यहाँ वत्सल्या, उसका दौरा किया और वहाँ बच्चों से बात की और वहाँ के टीचर्स जो वहाँ काउंसलर्स हैं उनसे भी बात की टू सी के जो बच्चे हमारे वहाँ पे इस टाइम पे पढ़ रहे हैं, ताकि उनको सारी फैसिलिटीज़ खाना और वो सब साफ़ है. और अल्हम्दुलिल्लाह हम जब अंदर गए तो इट वाज़ वेरी गुड, वेरी क्लीन. एंड सर ने बच्चों से आपने देखा क्रिकेट भी खेला. और सो इट इज़ ओवरऑल वी आर हैप्पी दैट द टीम हंदवारा एंड टीम कुफवारा अंडर द लीडरशिप ऑफ डी सी मैम, बिकॉज डी सी मैम की जो डायरेक्शन है कि वी हैव टू कीप मूविंग सी द फील्ड, सी द ऑफिस और सी द पब्लिक. तो जितना हमारी इंट्रैक्शन पब्लिक से होगी और पब्लिक की जितनी भी हमारे तरफ कोई भी ग्रीवियंस होगी, तो वी आर हेयर टू लिसन टू देम एंड वी आर हेयर फॉर द पब्लिक. हमारे पास और कोई मकसद नहीं है यहाँ पे होने का. तो हमारे ऑफिस ओपन है, वी डोंट क्लोज देम. हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, यू कैन मैसेज एनीवेयर एंड वी हैव बीन रिवर्टिंग टू एवरी ईच न्यूज़ विच वी गेट. इसके अलावा जैसे आज हमने म्यूनसिपलिटी का दौरा किया, जैसे एडीसी साहब ने आप सबके कैमराज में भी कहा, मैं फिर रिक्वेस्ट करूंगा लोगों से, जब भी आपके घर में कोई डिलीवरी होती है, हस्पताल में होती है, तो कोशिश करें विद इन वन मंथ आप म्यूनसिपलिटी आ जाएं और अपनी डेट ऑफ बर्थ ले लें. क्योंकि अगर आप वन मंथ से डिले करते हैं तो फिर आपको ऑर्डर्स लेने पड़ते हैं या दूसरे ऑफिस जाना पड़ता है, तो उसमें डिले प्रोसेस हो जाता है और फिर आप भी को तकलीफ होती है क्योंकि एक दो फॉर्मेलिटी. तो नाज़रीन इत्सित वोत कोशर खबरनामा, दीव इजाज़त, खुदा सवाल.